काका रजिंदर सिंह जी एमएलए समाना पहुंच चुके हैं। कृपा करके शेरगाली कर दो। भाई इस तरह सांस भी लेने दिया बाबा सारे वीर बेनती आ थोड़ा स्टेज देखो खाली करवा नहीं जी बाहर हो जाओ। बैरिकेड टप के प्लीज अंदर ना आओ। हाथ जोड़ के बेनती है बाहर हो जाओ। दोनों सेक्टर लोगों बढ़ गए क्योंकि सरकारी दुनिया बनी हम करना थोड़ा बहुत मदद तो बता